हेलो फ्रेंड, टुडे वी डिस्कस अबाउट द नैनो पार्टिकल एज अ एंटी माइक्रोबियल एजेंट। बात उस समय की है जब 2015 का नोबेल प्राइज सतोशी ओमुरा, टू यू यू एंड विलियम कैंपवेल को हर्बल बेस्ड एंटी पैरासिटिक्स ड्रग्स के लिए मिला था। उनके रिसर्च ने यह साबित किया कि हर्बल प्रोडक्ट हैव एंटी पैरासिटिक्स प्रॉपर्टी। टुडे वी डिस्कस कॉपर नैनो पार्टिकल एज अ एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज। बिफोर टेस्टिंग ऑफ एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज ऑफ द कॉपर नैनो पार्टिकल, वी सिंथेसाइज द नैनो पार्टिकल बाय द हेल्प ऑफ मफल फर्नेस मेथड, इन विच बर्निंग एट 700 डिग्री सेल्सियस फॉर 6 to 7 hours इन द प्रेजेंस ऑफ हर्बल मटीरियल्स, इट इम्प्रूव द थेरापिटिक इफेक्ट ऑफ द नैनो पार्टिकल। After synthesis, we characterize the material by the different method, it is a nanoparticle or not. Characterization is done with the help of different instrument. First, we use the X-ray diffraction. X-ray diffraction is a technique used in study of crystal structure and physical properties of material. Analysis of copper by use of X-ray diffractometer, the size of nanoparticle is approximately 88 nanometer is confirmed. So material is nanoparticle, it is confirmed by the help of X-ray. And now we characterize by the help of SEM, scanning electron microscopy. A scanning electron microscopy used for the observation of morphology and material by utilize an electron beam. In this experiment, apply 10 kilovolt electron beam. Here material show agglomeration of nanocrystalline structure. So I can say our sample is a nanocrystalline is confirmed by the SEM. Now FTIR, Fourier transform infrared spectroscopy. It is an analytical technique used to identify functional group of the molecules presence in the material and the bond between the atom and their structure, how it is vibrate between the two molecules. A stretching vibration is confirmed by the FTIR. Copper nanoparticle have a single carbon and chlorine bond with stretching vibration range is 80 to 700 centimeter observed, and carbon oxygen stretching bond vibration found at 1200 centimeter. So vibration between two atom is confirmed by the help of FTIR in copper nanoparticle. After FTIR, we characterize the sample with the help of VSM. VSM is a vibrating sample magnetometer. It is a magnetic instrument used to know presence of magnetic property in the material. In copper nanoparticles show, after VSM characterization, the magnetic properties is found and the approx 18 EMU per gram. So it have the magnetic property. Now photoluminescence spectroscopy is a tool to find out electronic structure of the material and band gap in the material. Information of electronic structure confirm materials are suitable for the photocatalytic activity or not. In copper nanoparticle show 18 peak with different intensity at 200 to 900 nanometer wavelength. So photocatalytic activities is also found in the copper nanoparticle by confirmation of PL. After characterization of a nanoparticle, we test it with different pathogens. It have antimicrobial properties or not. So I take three pathogenic bacteria. First is Staphylococcus aureus, second is Pseudomonas,
एंड थर्ड इज क्लेबसिला निमोनी। इसमें हमने क्या किया कि एंटीमाइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ को एग्जामिन करने के लिए बाय यूज किर्बे बॉर डिस्क डिफ्यूज़न मेथड है। इस मेथड में हमने एंटीमाइक्रोबियल प्रॉपर्टी को एग्जामिन किया। द सैम्पल डाइल्यूशन इज़ 0.5 ग्राम पर एमएल था और कंट्रोल जो एंटीबायोटिक्स थे वो थे लिवोफ्लॉक्सासिन, एमिकासिन, जेंटामाइसिन एंड मॉक्सीफ्लॉक्सासिन। ये फोर एंटीबायोटिक्स हमने कंट्रोल के रूप में यूज़ किया। तो इसको एक्सपेरिमेंट करने के लिए फर्स्ट आई टेक एस्टोराइल वाटमैन पेपर, इसको हमने डिस्क के रूप में बनाया और पुट ऑन द नैनो पार्टिकल सॉल्यूशन एंड प्लेस इट ऑन द टॉप ऑफ द बैक्टीरियल प्लेट वेयर देयर इज अ लॉन ऑफ बैक्टीरिया। अलाउ ओवरनाइट इनक्यूबेशन, जोन ऑफ इनहिबिशन शो बाय द नैनो पार्टिकल डिस्क इन द फॉलोइंग वे। जब हमको जोन ऑफ इनहिबिशन नैनो पार्टिकल का दिखने लगा तो ये कन्फर्म होता है कि एंटीमाइक्रोबियल प्रॉपर्टी है, और जो जोन ऑफ इनहिबिशन का साइज था तो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट था। जैसे सूडोमोनास में जो जोन ऑफ इनहिबिशंस आया था वो 17 मिलीमीटर कॉपर नैनो पार्टिकल का था और 23 मिलीमीटर लिवोफ्लॉक्सासिन एज अ कंट्रोल एंटीबायोटिक्स एंड 27 मिलीमीटर एमिकासिन, इट इज़ ऑल्सो अ कंट्रोल एंटीबायोटिक्स है, और 17 मिलीमीटर जो कॉपर नैनो पार्टिकल का आ रहा है सूडोमोनास में, इट कन्फर्म द कॉपर नैनो पार्टिकल हैव अ कैपेसिटी टू इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ सूडोमोनास है। एंड स्टेफ ऑरियस, इट शो 6 मिलीमीटर जोन ऑफ इनहिबिशन बाय द कॉपर नैनो पार्टिकल एंड 28 मिलीमीटर ऑफ मॉक्सीफ्लॉक्सासिन एंड 20 मिलीमीटर जेंटामाइसिन एज अ कंट्रोल एंटीबायोटिक्स है। एंड क्लेबसिला निमोनीस ऑल्सो शो 8 मिलीमीटर जोन ऑफ इनहिबिशन बाय द कॉपर नैनो पार्टिकल, इट्स वंस अगेन प्रूव इट हैव लिटिल बिट प्रॉपर्टी टू चेक द ग्रोथ ऑफ पैथोजेंस एज एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज बाय द कॉपर नैनो पार्टिकल एंड 16 मिलीमीटर कंट्रोल एंटीबायोटिक्स एमिकासिन एंड 24 मिलीमीटर लिवोफ्लॉक्सासिन ऑल्सो शो। सो दिस कंट्रोल जोन ऑफ इनहिबिशन कन्फर्म आवर टेस्टिंग प्रोसीजर इज करेक्ट एंड लिटिल बिट एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी ऑल्सो शोन इन क्लेबसिला निमोनिया। आफ्टर एक्सपेरिमेंट आई कैन सी कॉपर नैनो पार्टिकल हैव फाउंड एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी, सो वी कैन यूज इट एज अ फ्यूचर मेडिसिन एंड इट्स ओपन न्यू विंडो इन द फील्ड ऑफ मेडिकल साइंस। तो आप कॉपर नैनो पार्टिकल या और भी जितने डिफरेंट टाइप के एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज जो नैनो पार्टिकल्स में हैं उनका आप एक्सपेरिमेंट करके ये देख सकते हैं कि दे हैव प्रॉपर्टी और नॉट एज अ एंटी माइक्रोबियल या एंटीबायोटिक्स। यहाँ हमने कॉपर नैनो पार्टिकल का एक्सपेरिमेंट करके देखा कि इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल्स। थैंक यू।